फार्म ट्रैक 45 है भैया। 2010 मॉडल है, 3,20,000 रुपये कीमत है। जो फार्म ट्रैक चैम्पियन है, 2009 मॉडल है, 2,75,000 रुपये इसकी कीमत है। स्वराज 724 है FE। स्वराज 2007 मॉडल है, 2 लाख कीमत है इसकी। सुपर DI स्टार्ट है, 2015 मॉडल है, 4,10,000 रुपये कीमत है। जो ट्रैक 44,55 मिट्टी, 2013 मॉडल है, 3,90,000 रुपये कीमत है। स्वराज 735 FE, 97 मॉडल है, 1,60,000 रुपये कीमत है भाई। आइसर गुडर 88 मॉडल है, 65,000 रुपये कीमत है भाई इसकी। फार्म ट्रैक 12 मॉडल है, 3,36,000 रुपये कीमत है भाई इसकी। ये फोर्ड है 89 मॉडल है, 1,65,000 रुपये कीमत है। आइसर 95 मॉडल है, 1,10,000 रुपये कीमत है। आइसर 364 97 मॉडल है, 1,20,000 रुपये कीमत है। आइसर 333 है, 2013 मॉडल है, 2,75,000 रुपये कीमत है। फार्म ट्रैक 60 99 मॉडल है, 1,75,000 रुपये कीमत है भाई इसकी। 735 FE, 2005 मॉडल है, 2,45,000 रुपये कीमत है। ASBI 450 है, 2008 मॉडल है, 1,65,000 रुपये कीमत है ट्रैक्टर की। यह स्वराज 855 FE 4 स्टार, 2015 मॉडल है, 5 लाख की कीमत है इस ट्रैक्टर की। टायर दे सकते हो आप, पिछले वाले ये 90%, अगले वाले 60%, छतरी है साथ में। फार्म ट्रैक 60, 2,55,000 रुपये कीमत है, 2006 मॉडल है। अगले वाले टायर ये 40%, पिछले वाले टायर की बात करें तो ये 40% पिछले वाले टायर है। सोनालिका इंटरनेशनल 750 DI 2014 मॉडल, 4,70,000 की कीमत है। यह फार्म ट्रैक 65 DPI 2010 मॉडल है, 3,50,000 की कीमत है। फार्म ट्रैक 50 है, 1,25,000 रुपये कीमत है, 91 मॉडल है। फार्म ट्रैक चैम्पियन है भैया, 2009 मॉडल है, 2,90,000 रुपये कीमत है। महिंद्रा 555 DI पावर 57 HP 15 मॉडल है, 4,70,000 की कीमत है।